ગુજરાતમાં હવામાન વિભાગ દ્વારા આગામી સાત દિવસ સાર્વત્રિક વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી છે જેને પગલે દક્ષિણ ગુજરાતમાં મોડી રાતથી જ ભારે વરસાદ પડ્યો હતો ખાસ કરીને દક્ષિણ ગુજરાતમાં મેઘરાજાએ અતિભારે મેઘમહેર વરસાવી હતી નવસારી વલસાડ અને ડાંગ જિલ્લામાં તબાહી જેવો માહોલ સર્જાઈ ગયો છે અતિભારે વરસાદ પડવાથી અનેક નીચાણવાળા વિસ્તારોમાં નદીઓના પાણી ઘૂસી ગયા હોવાની પણ ઘટનાઓ સામે આવી છે જેના પગલે અનેક લોકોનું સ્થળાંતર કરવામાં આવ્યું મોડી રાતે ભારે વરસાદ પડવાથી નવસારી અને વલસાડની ઔરંગા નદીમાં પણ પૂર જેવી સ્થિતિ સર્જાઈ હતી જેના પગલે તંત્ર મોડી રાતથી દોડતું થઈ ગયું હતું અને એનડીઆરએફના જવાનોએ તરત જ રેસ્ક્યુ મિશન પર લાગી ગયા હતા એક સાથે સાત લોકોના રેસ્ક્યુ પણ કરવામાં આવ્યા છે અને કોઈ જાનહાની ન થાય તે માટે ભારે વરસાદમાં પણ અનેક લોકોને બહાર કાઢવામાં આવ્યા છે ત્યારે એનડીઆરએફ ના જવાને શું કહ્યું સાંભળો અમે જિલ્લા પ્રશાસન કે દ્વારા ઇન્ફોર્મેશન મળી હતી કે જો હિંજાગંજ વિલેજ હૈ વહાં પર સેવન પર્સન યહાં પર ફસે હુએ હૈ ક્યુંકી આજ કન્ટિન્યુ બારિશ બી હો રહી હૈ સાથ હી સાથ હાઈ ટાઈડ કી વજહ સે जो औरंगा रिवर है उसका पानी है वो जो भी नियरेस्ट जो लो लाइन एरिया है उसमें आ गया था और इस वजह से यहाँ पर भी पानी एंटर कर गया और इस वजह सेवन परसेंट थे बताया जा रहा है कि ये मछली पकड़ने का काम करते हैं इस वजह से वहाँ पे फंस चुके थे और इनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा था बाहर निकलने का क्योंकि वहाँ पर पानी का लेवल वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था इसके बाद में हमने बोट के द्वारा इनको एफ ऑपरेशन की मदद से इनको बाहर निकाला है ભારે વરસાદ પડ્યો હતો અને રેડ એલર્ટના પગલે અનેક નીચાણવાળા વિસ્તારોમાં પાણી ભરાઈ ગયા હતા વરસાદી આફત થી પણ અસર થઈ હતી લોકોના ઘરોમાં પણ પાણી ભરાઈ ગયા હતા જેથી વહેલી સવારે તેઓ ઘરમાંથી બહાર આવી ગયા હતા अभी भी साढ़े तीन बजे से अभी भी पानी भी इतना ही है अभी कभी भी ये पानी सब ये बंदर रोड पे गांव में सबके घर में पानी घुस गए है कितना कितना फीट पानी घुसा था और क्या तकलीफ है पानी तो बहुत है घुसा किसी के घर पे जा नहीं सके क्योंकि हमारे घर पे भी पानी था जा तो नहीं सके कितना पानी था वो तो ये कौन सा एरिया है ये बंदर रोड है ये, ये तो ज्यादा घर है इधर तो हनुमान बागड़ा टीलापोर नवी नगरी ये सब है वो इधर ही है टियावर बंडर रोड नबीचाल तो यहाँ पे प्रशासन से कोई कामगिरी यहाँ पे यहाँ से तो वो आए थे वो एनडीआरएफ टीम वाले इधर वो तो कब निकल गए वो भी पता नहीं चला और दूसरे तो कुछ को कलेक्टर को ऐसा वो तो देखा भी नहीं है हमने तो अभी इधर आया के नहीं आया वो तो अभी लोगों के घर में कितना पानी है अभी तो घर में तो वो तो बंडर रोड के वो बाजू तो जा नहीं सकते उधर पानी होगा सबके घर में Uh, सर अभी थोड़ा हालत ठीक हुआ है शाम को बहुत पानी भर गया था लेवल बहुत ऊपर आ गया था और सब ये नीचा वाले विस्तार में आज की बात नहीं है हमेशा ही हमेशा की तरह ही यहाँ पानी ज्यादा रहता है और यहाँ निचा वाले विस्तार ऑलरेडी आज बहुत सालों से मतलब यहाँ पानी भर जाता है तो अपनी अपनी व्यवस्था होती है सबके पास और यहाँ अभी फिलहाल तो थोड़ा ठीक सिचुएशन है शाम को बहुत फोर्स के साथ पानी आया था लेकिन अभी फिलहाल ठीक पोजिशन चल रहा है अभी तो फिलहाल लोग जगे है देखा है पानी थोड़ा कम हो गया है ऊपर से अभी थोड़ा पानी बढ़ रहा है लेकिन अभी कल एक दो दिन से थोड़ा बारिश हो रहा है ऊपर ही बताया जा रहा है कि ऊपर से थोड़ा बारिश आने की संभावना है तो वैसे ही प्रशासन ने ऑलरेडी कर दिया है अलर्ट कि थोड़ा निचा वाला विस्तार सही सलामत पे चला जाए तो काफी लोग सही सलामत पे चले गए हैं लेकिन जो जिसके पास व्यवस्था है अपना घर अच्छा है वो अपने घर में रहे है अभी जगह है तो थोड़ा ये दूध और ये उसकी व्यवस्था करने के लिए जगह है लेकिन फिर से पानी बढ़ रहा है तो अपने अपने घर में चले गए है सब ये कौन सा एरिया है और कितने ये तरियावर बंदर रोड का एरिया है तो ये वलसाड़ में आते हैं और यहाँ पे हमेशा की तरह बार आती रहती है तरियावर बंदर रोड का ये एक दिन का बात नहीं है ये हम बचपन से लेके यहाँ ये रेल देखते आ रहे हैं तो ऐसा कोई नई बात नहीं है लेकिन फिलहाल तो थोड़ा कम पानी आया है इससे भी ज्यादा ज्यादा ज़्यादा 2022-23 की बात करें तो बहुत ज्यादा पानी आया था तो इस सिचुएशन में भी यहाँ के लोग हैंडल कर लेते हैं बचपन से लेके ये ट्रेन हो चुके हैं, तो कोई ऐसी खास समस्या नहीं है कितने लोग रहते हैं इतने इलाका है। में तकरीबन यहाँ से दो ढाई हजार आदमी रहते हैं तो ये कोई ऐसी बात नहीं है ये आपस में मिलजुल के कोई एक, एक कैजुअलिटी और कोई ऐसी वैसी बात हो जाती है तभी भी यहाँ के लोग वैसे कैसे न कैसे करके यहाँ अच्छे अच्छे तरवैया भी रहते हैं और यहाँ की मदद करते हैं वैसे હાલ છેલ્લા ચોવીસ કલાકમાં રાજ્યના એકસો ને તાલુકાઓમાં ભારે વરસાદ પડ્યો છે જેમાં સૌથી વધુ ખેરગામમાં સવા નવ ઇંચ જેટલો વરસાદ ખાબક્યો છે તેમજ ધરમપુરમાં સાત ઇંચ જેટલો વરસાદ વરસ્યો હતો હજુ આગામી સાત દિવસ સુધી ભારે વરસાદની આગાહી છે બ્યુરો રિપોર્ટ ગુજરાત તક